2023 के ब्रीडिंग सीजन में मैंने लवबर्ड का ये पेयर 1 लाख रुपए में परचेज किया। जैसे ही ये पेयर लेके मैं अपने घर पहुंचा तो मुझे अपने घर वालों से बहुत जूते पड़े कि तुमने इतना महंगे तोते क्यों परचेज किए। घर वालों से अच्छे तरीके से खातिर तवादा कराने के बाद मैंने इस पेयर को इसके ब्रीडिंग केज में छोड़ा। उम्मीद है कि ये पेयर अपने नए घर में खुश रहेगा और यहाँ पर अच्छी ब्रीड करेगा। 2023 से 2025 के मिड ब्रीडिंग सीजन तक इन दोनों बर्ड्स की ब्रीडिंग लाइफ बहुत अच्छी चल रही थी। इस दौरान लवबर्ड के इस पेयर ने मेरे पास बहुत से रंग बिरंगे बच्चे दिए। 2025 के ब्रीडिंग सीजन के दरमियान में इन दोनों लवबर्ड्स के लव को किसी की नजर लगी और ये आपस में लड़ने लगे। वाइफ ने अपने हस्बैंड को इतना मारा कि वो केज की दूसरी जाली के साथ लग के और फीमेल को देखने लगा। इस बात पर वाइफ को और गुस्सा आया और उसने अपने हस्बैंड की मार कर टांग तोड़ दी। इन दोनों लवबर्ड्स के लव को किसी की नजर लगी और अब ये अलग अलग केज में बैठ के एक दूसरे को देखते रहते हैं। आप सब लोग बताएं मैं इस पेयर का क्या करूं। कंटेंट पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।